ये होता है जिम रखने का फायदा। अभी देखें कोई गाड़ी नहीं निकलेगी और यहाँ से हम घूमेंगे। यहाँ से अपन लोग हैं विजिट में। गाड़ी हमारी ना छुपन छुपाई खेल रही है, तो अभी इकरा ने गाड़ी की से छत ढूंढी है, बाकी गाड़ी अभी बाकी है। ये जो हमारी सीडान है ना, ये नीचे गायब हो गई है, इकरा खोद के निकाल दी है। हाँ भाई इकरा,